सलामकुम। जैसे कि आप सब भाइयों को पता है, हम आपसे पहले भी बहुत सारी वीडियोस टाइपिंग से रिलेटेड, जॉब से रिलेटेड शेयर कर चुके हैं और हम आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं कि कौन से डिपार्टमेंट में जॉब आई है और आपने किस तरह अप्लाई करना है और उसका क्या तरीक़ाकार है, क्या प्रोसेस है। और आज की जो वीडियो, हमारा आज का जो मोटो है वो टाइपिंग स्पीड से रिलेटेड है। जैसे कि आपको पता है, हर टाइपिस्ट का मेरा चैनल और मैं आपसे बहुत सारी वीडियोस शेयर कर चुका हूँ टाइपिंग से रिलेटेड। आज हमने इस भाई को ट्रेन किया है, मतलब तकरीबन 1 मंथ में ये भाई ट्रेन हो गए हैं और आज ये आपके सामने टाइपिंग करके दिखाएंगे और ऑनलाइन टाइपिंग करके दिखाएंगे, जिससे आपको पता चलेगा कि वाकई आपकी जो टाइपिंग स्पीड है इंक्रीज़ हुई है। सबसे पहले आप ये देख लें कि ये अपने मतलब निकाल रहे हैं ऑनलाइन, किसी किस्म का कोई भी इन्होंने लेसन याद नहीं किया हुआ, मतलब लेसन। तो अब ये ऑनलाइन लेसन जो है वो भी सिलेक्ट कर लें आराम से, कोई भी अच्छा सा लेसन। ये देखें, जैसे कि इन्होंने ये लेसन अभी सिलेक्ट किया है और ये आपको मैं एक दफ़ा रिवीजन भी करा दूं कि ये लेसन है। और अभी इस पे ये टाइपिंग स्पीड करेंगे और उसके अलावा आपको बताएंगे। अच्छा, जो जो भाई हमारे हमसे टाइपिंग सीखना चाहते हैं, क्योंकि हमारा एक टाइपिंग इंस्टीट्यूट भी है जिससे हम टाइपिंग लोगों को सिखाते हैं ऑनलाइन। तो जो जो भाई सीखना चाहते हैं वो हमें कमेंट्स में बताएं, ताकि हम आपको से रब्ता कर सकें और आपको बता सकें और आपको टिप्स दे सकें, लेसन प्रोवाइड कर सकें कि इन लेसन में आप करेंगे तो आपकी टाइपिंग स्पीड जो है इंक्रीज़ होगी। इन बाई को हमने काफ़ी मतलब इन बाई की टाइपिंग स्पीड है जो इंक्रीज़ नहीं हो रही थी, जो उनको इन बाई को हमने बहुत सारी टिप्स दी हैं। तो आज ये आपको करके दिखाएंगे ऑनलाइन टाइपिंग। तो जी रियान भाई, आप टाइपिंग स्टार्ट करें। बहुत आ जाए आप थोड़ा सा। जी, आप ये देख सकते हैं कि 94 की इन्होंने स्पीड निकाली है। माशाल्लाह काफ़ी अच्छी स्पीड निकाली है। इन भाइयों को हमने बहुत सारी टिप्स दी हैं, इन्होंने 1 मंथ में बहुत गेन किया है। मतलब इन बाइक की भी 40-50 से अबव टाइपिंग स्पीड नहीं जा रही थी। तो हमने इनको बहुत सारे लेसन प्रोवाइड किए हैं और हमने इनको बताया कि आपने कौन से कीबोर्ड में करना है। तो आप लोगों को भी हम तजवीज़ देते चलें कि आपने कौन से कीबोर्ड में जो टाइपिंग है ना करनी है। तो सबसे पहले मैं आपको कीबोर्ड दिखा दूंगा। ये आप कीबोर्ड देख लें, ठीक है। सिंपल कीबोर्ड है और बड़ा शिफ्ट वाला कीबोर्ड है।
आपने भी ये कोशिश करनी है कि बड़े शिफ्ट वाला कीबोर्ड लेना है, क्योंकि जब आप छोटे शिफ्ट वाला कीबोर्ड लेते हैं तो एक बटन एक्स्ट्रा हो जाता है, जिससे आपको टाइपिंग करने में मुश्किल पेश आती है, आपके बार बार स्पेलिंग मिस्टेक हो जाती है। इसीलिए आप लोगों से गुजारिश है कि आपने सॉफ्ट कीबोर्ड लेना है, क्योंकि जब अक्सर औकात भाई कहते हैं कि हम हार्ड कीबोर्ड लेंगे, हम हार्ड कीबोर्ड पे टाइपिंग करेंगे तो हमारी सॉफ्ट में ज़्यादा निकलेगी। भाई ये बिल्कुल गलत है, ये जो भी आपको बताता है ये बिल्कुल गलत बताता है, क्योंकि अब वो दौर नहीं रहा जिसमें आप हार्ड पे मतलब हार्ड लेसन पे करेंगे तो सिंपल पे आपकी उंगलियां फिंगर बहुत ज़्यादा चलेंगी। जब आपकी फिंगर 60 पे चल रही है ना, 60 की स्पीड से चल रही है, तो आपकी हार्ड पे भी जो है ना, हार्ड पे अगर आपकी 60 पे चल रही है तो इजी पे भी आपकी 60 पे चलेंगी, क्योंकि आपकी फिंगर्स की प्रैक्टिस ही नहीं है 80 पे चलने की। जब वो 80 पे चलेंगी तो आप बता पाएंगे ना उनको कि आपकी जो टाइपिंग स्पीड है वो किस तरह गेन होगी। इसीलिए आप सब भाइयों से गुजारिश है कि आपने कीबोर्ड सबसे पहले अपना अच्छा देखना है कि आपका कीबोर्ड कैसा है, कीबोर्ड ठीक है कि नहीं। उसके बाद आपने जो कॉमन वर्ड्स जो है ना प्रिपेयर करने हैं, जो मैंने अपनी पहले भी वीडियोस पे मेंशन कर चुका हूँ, जिन भाई की 30-40 से अबव नहीं जा रही उन्होंने वो कॉमन वर्ड्स करने हैं, क्योंकि आपको बार बार अल्फ़ाबेट स्पेलिंग जो है वो याद हो जाते हैं आपकी फिंगर्स को, इसलिए आपकी फिंगर्स उससे आगे रिवीजन नहीं कर सकती, गेन नहीं होती। और आप सब भाइयों से गुजारिश है इसी तरह हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और फॉलो करते रहें, ताकि हम आपके लिए बेहतर से बेहतर वीडियो बना सकें। और जिस भाई को भी कोई भी मसला मसाइल हो वो हमसे शेयर कर सकता है, हम उसको बताएंगे कि आपकी भाई क्यों नहीं वीडियो गेन कर रही, क्यों नहीं आपकी टाइपिंग स्पीड जो है वो गेन कर रही। तो इसी तरह आप सब भाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जी। थैंक यू सो मच।